दोस्तों फेसबुक पर कुछ घंटों से एक प्रॉब्लम शो हो रही है। जैसे कि आप अपने कोई भी स्टोरी को क्लिक कर रहे हो तो यहाँ पर उस स्टोरी पर जो भी सॉन्ग वगैरह लगा है, कोई भी ऑडियो है, वो हमें सुनाई नहीं दे रहा है। और साथ में ऊपर जैसे स्टोरी हमारी चलती है तो यहाँ पे हमें चलते हुए दिखाई देती है, वो भी वहाँ पे बंद हो रखा है। जैसे दूसरी भी कोई क्लिक कर रहा हूँ तो उस पर भी ऑडियो नहीं आ रही है। देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर मैंने ऑडियो फुल कर रखा है एंड यहाँ से मैं दूसरे सेकंड पे भी जा रहा हूँ तो वहाँ पे भी कोई ऑडियो नहीं आ रही है। ऐसे करके मैंने जहाँ तक भी अपने स्टोरीज देखे हैं सारे, किसी पे भी ऑडियो नहीं आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर ये फेसबुक का बग है जिसको हम ग्लिच भी बोलते हैं। अब इसको अगर आपको सही करना है तो वो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। उसके लिए दोस्तों बस आपको क्या करना है, यहाँ पे आपकी जो फेसबुक दिख रही है उस पर होल्ड करके रखना है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा ऐप इन्फो का, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो कुछ इस तरीके से इस पेज पर आप पहुँच जाओगे। अगर दोस्तों आप यहाँ से नहीं पहुँच पा रहे हो तो मैं एक और जगह से बता दे रहा हूँ। जैसे आपको अपनी सेटिंग ओपन करना है एंड सेटिंग पे जाके थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे ऐप्स पे जाना है आपको एंड यहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पे जाना है। यहाँ से आपको अपने फेसबुक को ढूंढ लेना है। जैसे फेसबुक मिलेगा उस पर आपको क्लिक करना है तो रीडायरेक्ट हम उसी पेज पर पहुँच रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि आपको जैसे यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा होगा स्टोरेज का, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें ये क्लियर डाटा का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर आपको एक बार क्लिक करना है। तो इधर आपको ऑप्शन मिल जाएगा क्लियर कैच का, उस पर आपको क्लिक कर देना है एंड यहाँ से कर देना है ओके। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ से बैक करना है आपको। अब नीचे आपको फिर से इधर ऑप्शन दिख रहा होगा क्लियर डाटा का, उस पर आपको क्लिक करना है। मैनेज स्पेस पे क्लिक करना है तो यहाँ पर आपको डिलीट पे क्लिक कर देना है दोस्तों। तो यहाँ से क्या होगा कि जो आपका फेसबुक का डाटा है वो पूरा डिलीट हो जाएगा। आपने क्लियर कैच भी कर दिया एंड क्लियर डाटा भी कर दिया। ठीक है, अब यहाँ से आपको बैक चले जाना है दोस्तों। बैक जाने के बाद आपको जाना है अपने प्ले स्टोर पे। जैसे प्ले स्टोर पे जाओगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है फेसबुक। जैसे यहाँ पे मैंने फेसबुक सर्च किया दोस्तों तो यहाँ पर मेरे को फेसबुक शो कर जाएगा। अब यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है मुझे अपडेट का। अपडेट पे जैसे क्लिक करूँगा दोस्तों तो यहाँ से मेरा जो फेसबुक है वो अपडेट हो जाएगा। तो आपको भी अपडेट कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो हमारा जो फेसबुक है प्ले स्टोर से अपडेट हो चुका है। अब इधर से ही आपको कर लेना है इसको ओपन। जैसे ओपन करोगे दोस्तों तो हमने अपना फेसबुक का डाटा, जो भी डाटा है वो क्लियर कर दिया था। तो यहाँ से आपको फिर से उसको लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ से मेरा पहले से पासवर्ड सेव है तो उस पर मैं क्लिक करके अपना आईडी को लॉगिन कर लूँगा दोस्तों। आपको अपना पासवर्ड डाल के अपनी आईडी को लॉगिन कर लेना है दोस्तों। यहाँ से मेरी जो आईडी है वो लॉगिन हो चुकी है। यहाँ से मैं अपना पासवर्ड वगैरह सेव कर लूँगा एंड यहाँ से कंटिन्यू एंड इसको स्किप कर दे रहा हूँ। इधर से मैं इंग्लिश सेलेक्ट करके यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हो कि जो मेरा फेसबुक है वो ओपन हो चुका है। अब मैं आपको यहाँ से स्टोरी भी चला के दिखा दे रहा हूँ जिसपे ऑडियो आ चुका होगा। देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों कॉपीराइट के चलते ये ऑडियो मैं आपको सुना नहीं सकता, लेकिन आप वीडियो यहाँ पर देख सकते हो। मेरा जो स्टेटस का वीडियो है वो चलने लगा है, ऐसे ही आपका भी चलने लगेगा। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे जो भी फेसबुक पे प्रॉब्लम आ रही थी, जो स्टोरी पे ऑडियो नहीं आ रही थी, वो अब पूरी तरीके से आ चुकी है। दोस्तों अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी इन्फॉर्मेशन मिली है प्लीज़ वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे कि मेरे वीडियो अब तक पहुंच सके। थैंक यू दोस्तों।